Day 3 1K subscribe और 30 दिन। सुबह अंकुश हाथ में टिफिन लेकर दुकान पर पहुंचता है। दुकान साफ सुथरी है। एक तरफ स्पेयर पार्ट्स के कार्टन रखे हैं, दूसरी तरफ टूल्स लाइन से लटके हुए। पापा एक बाइक का ब्रेक चेक कर रहे होते हैं। अंकुश आगे बढ़कर टिफिन टेबल पर रख देता है और धीरे से बोलता है, पापा पहले खाना खा लो। पापा उसकी तरफ देखते हैं पर ज्यादा कुछ नहीं बोलते। हल्की सी मुस्कान देते हैं और फिर काम में लग जाते हैं। अंकुश भी बिना कुछ कहे टूल्स उठाता है और एक बाइक का चेन स्प्रॉकेट बदलना शुरू करता है। सबसे पहले रियर व्हील को लिफ्ट करता है, नट बोल्ट ढीले करता है, चेन गार्ड हटाता है, पुरानी चेन निकाल कर साइड रख देता है, नई चेन स्प्रॉकेट पर चढ़ाता है, टेंशन सेट करता है और व्हील टाइट कर देता है। हाथ ग्रीस से भर जाते हैं पर काम एकदम परफेक्ट होता है। दिन भर कस्टमर्स आते रहते हैं। कोई साइकिल का ब्रेक टाइट करवाने आता है, कोई मोटरसाइकिल का क्लच प्लेट बदलवाने। सबके बीच अंकुश कम बोलता है पर काम पूरी ईमानदारी से करता है। पर उसके चेहरे पर एक टेंशन साफ दिखती है। अंदर ही अंदर सोचता है, सब दोस्त अपनी अपनी राह पर निकल चुके हैं, कोई नौकरी पर, कोई शहर, और मैं अभी भी यहीं पापा के साथ। क्या मैं कभी अपने लिए कुछ कर पाऊंगा? गांव के कुछ लोग हंस कर कह देते हैं, बस रिपेयरिंग ही तो करता है, जिंदगी भर यहीं नतक जाएगा। ये बात ही अंकुश के दिल को चुभती है, पर वो चुप रह जाता है। सिर्फ अपने पापा की तरफ देखता है जो दिन भर की थकान के बाद भी काम में लगे रहते हैं। शाम को जब दुकान बैंड होती है, दोनों एक दूसरे के सामने बैठते हैं। ज्यादा बात नहीं होती, बस आंखों में एक थका और एक छुपी सी उम्मीद दिखाई देती है। अंकुश अपने दिल में सोचता है, दुकान छोटी हो या बड़ी, पर यह मेरी जिम्मेदारी है। लोग चाहे कुछ भी कहें, पापा के साथ खड़ा रहना ही मेरी असली जीत है।